बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ढेर सारी दुआओं के साथ रुबीनास चैनल में वेलकम। होपफुली तमाम व्यूवर्स ठीक होंगे, अच्छे होंगे। जिनका कोई प्रॉब्लम है, जो कोई बीमार है, उनके लिए बहुत सारी दुआएं, अल्लाह ताला उनको सेहत दे। आज की वीडियो जो है उसका टॉपिक ये है कि आप अपनी मर्जी की जहाँ पे सेटिंग लगाना चाहते हैं इस वॉशिंग मशीन में, तो वो आप कैसे लगाएंगे। सबसे पहले तो कपड़े वगैरह आप इसमें डाल दें, या अगर नहीं डालना चाहते, पहले आप पानी फिल करना चाहते हैं, जैसा कि मेरा तरीका है और मैंने एक दो वीडियोस में बताया भी है। पहले पानी फिल करके उसमें वॉशिंग पाउडर को ऐड करके मिक्स करके और फिर कपड़े डालना चाहते हैं तो फिर आप कपड़े नहीं डालेंगे, ठीक है। अगर आप ये चाहते हैं कि पहले कपड़े डाल लें तो आप कपड़े डाल लेंगे और वॉशिंग पाउडर भी ऐड कर लेंगे। इसके बाद ये आपने यहाँ से ऑन कर देना है। अब आपको स्क्रीन पे जो है वो नजर आ रहे हैं ये सारे जो इसमें प्रोग्रामिंग है, ठीक है। अगर आप इसको जस्ट यहाँ से प्रेस कर देंगे तो ऑटोमेटिक तरीके से ये वॉशिंग मशीन खुद से ही अपना जो है वो एक सिलेक्ट कर लेगी चीज कि उसमें कितने वाटर लेवल में पानी में और वाटर लेवल में कपड़े वॉश करने हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप इससे सेटिस्फाइड नहीं हैं और आप चाहते हैं कि आप खुद से वाटर लेवल सिलेक्ट करें, तो उसका तरीका क्या है। इसके अलावा अगर आप इसमें सोक ऐड करना चाहते हैं तो वो किस तरह होगा। आप स्पिन टाइम को कम या ज्यादा करना चाहते हैं, वो किस तरह होगा। इसके अलावा आप वॉश टाइम को बढ़ाना चाहते हैं तो वो किस तरह होगा। तो वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। वाटर लेवल सबसे पहले वॉश टाइम से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अगर आप इसमें वॉश टाइम या ये वाली चीज आप प्रेस करेंगे, जो ये इसके नीचे है बिल्कुल, इस पे प्रोग्रेस लिखा हुआ है, इसको आप प्रेस करेंगे तो ओनली वॉश टाइम आपके सामने आ चुका है। और यहाँ पे इस वाले जो आपने एक सिलेक्ट किया हुआ है ऑप्शन, जो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, उनमें जो ऑप्शन सिलेक्ट किया हुआ है उसमें वॉश टाइम 12 है। अब आप चाहते हैं कि या तो इसको कम कर लें या ज्यादा कर लें, तो उसका तरीका क्या है, आपने यहाँ से ऑप्शंस चेंज करने होंगे, क्योंकि ये इस ऑप्शन में यही वॉश टाइम पक्का सिलेक्ट है, इससे आगे पीछे आप नहीं कर सकते। अब इसको आपने फॉर एग्जांपल कम करना है तो हमने नेक्स्ट चले जाना है। इसमें देखें इससे कम आ गया है 10 मिनट्स। इसी तरह आप इसमें तो ये चेंज नहीं हो सकता, एक्सप्रेस में, इको में आई थिंक सबसे कम है वॉश टाइम, यहाँ पे 2 मिनट्स ज्यादा आ गया है। वूल और एक्सप्रेस में आप चेंज नहीं कर सकते, हैवी में ज्यादा हो गया, ठीक है। अगर आप वॉश टाइम कम करना चाहते हैं तो इको में आ जाएं तो आपका वॉश टाइम 12 से 10 हो जाएगा। अगर आप वॉश टाइम ज्यादा करना चाहते हैं तो हैवी में आ जाएंगे तो 18 होगा। अब हम ब्लैंकेट में देख लेते हैं, बेबी केयर में भी चेक कर लेते हैं। बेबी केयर में भी 10 है। टॉवल्स में यहाँ पे मैं चेंज कर रही हूँ तो आपको नजर आए, टॉवल्स में 13 है। ब्लैंकेट में सबसे ज्यादा है वॉश टाइम, ठीक है। जो यहाँ पे ये ऑप्शंस है ना, इनमें यही चीज चेंज है, वॉश टाइम चेंज होता है या फिर इसमें रिंस और स्पिन का टाइम चेंज हो जाता है, ठीक है। और इसके अलावा डेलिकेट में जाएंगे तो वॉश टाइम 12 होगा। सॉफ्ट में जाएंगे तो वॉश टाइम, अच्छा ये वॉश टाइम सॉफ्ट, एक्सप्रेस और कौन सा था, स्पोर्ट्स था या वूल था, उसमें हमें वॉश टाइम 3 में नहीं हम देख सकते, ठीक हो गया। अब सबसे पहला ऑप्शन जब हम इसे ऑन करते हैं तो कॉटन सिलेक्ट है, इसमें वॉश टाइम 12 है। आपने कम करना है तो इको पे आ जाना है, इसमें वॉश टाइम 10 हो जाएगा। आपने इसको ज्यादा करना चाहते हैं तो हैवी में आ जाएं। अगर आप इससे भी ज्यादा करना चाहते हैं तो ब्लैंकेट में आ जाएं, यहाँ पे 22 है, ठीक है, यहाँ पे काफी ज्यादा है। तो अभी आपने देख लिया कि आप खुद से वॉश टाइम को किस तरह कम या ज्यादा कर सकते हैं। अब अगर आपने यहाँ पे वॉश टाइम किसी किसी में भी देख लिया है कि ये वॉश टाइम है, अब आपने अगर ऑलरेडी आपको पता है, फॉर एग्जांपल आपको पता है कि इको में कम है, तो आपने ये लगा दिया और इसको ऑन कर दिया तो ये चल पड़ेगी, ठीक है। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि आप ये चीजें भी चेंज करें, ठीक है, तो आप किस तरह चेंज कर सकते हैं। जो इस लिस्ट के नीचे ये स्पिन टाइम की लिस्ट है, जो ड्राई करने वाली, सुखाने वाली है, तो आपने स्पिन को प्रेस करना है तो ये लाइट जहां जहां मूव होगी वो टाइम ऐड होगा, 5 मिनट, 6 मिनट, 7 मिनट्स, ठीक है। अब आप यहाँ से जो टाइम सिलेक्ट करना चाहते हैं उस पे आपने लाइट ला के स्टॉप कर देना है। फॉर एग्जांपल मैं चाहती हूँ 5 मिनट्स, तो मैं इसको 5 पे स्टॉप कर रही हूँ, ठीक हो गया। अब नेक्स्ट आ गया है रिंस।
यहाँ पे 1 रिंस सेट है। 1 रिंस का मतलब है कि वॉश के बाद जो वॉशिंग पाउडर वाला वाटर है वो चला जाएगा मशीन से, और एक बार मशीन पानी भरेगी और वो पानी निकाल के फिर ड्राई कर देगी कपड़े। एक बार ही आपके कपड़े पानी से निकलेंगे, साफ पानी से, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि 2 बार कपड़े पानी से निकलें तो सेम वही है, इसके नीचे आ जाएं, रिंस लिखा हुआ है, इसको आप प्रेस करेंगे तो लाइट अगेन मूव होगी। 2 रिंसेस पे आ जाएंगे, 3 पे आ जाएंगे, 4 पे आ जाएंगे। जो आपने सिलेक्ट करना है वो आप कर लें। 4 से दोबारा प्रेस करेंगे तो ये रिंस खत्म भी हो जाएगा, ठीक है। अब क्या होगा, वॉश के बाद रिंस हो गई नहीं और आपका ओनली स्पिन लेगी मशीन, ठीक है। उसमें क्या है, जैसे हम वॉशिंग पाउडर नहीं डालते, अगर हम क्या कहते हैं शिलिंग वगैरह के लिए कपड़े डालते हैं, उसमें वॉशिंग पाउडर ऐड नहीं किया, तो फिर ये वाली चीज़ आपके लिए हेल्पफुल है कि रिंस ख़त्म हो गया है, बस आपने पानी साफ डाला है, वो निकलेगा और स्पिन हो जाएगा। अगर आप रिंस ऐड करना चाहते हैं तो ये है। इसी तरह स्पिन भी ख़त्म हो रहा था, ठीक है, ये चीज़ भी, ये देखिए स्पिन ख़त्म हो गया। अब अगर आप वॉश करेंगे और स्पिन नहीं करना चाहते, कपड़े ड्राई नहीं करना चाहते, तो वॉश के बाद जस्ट रिंस हो जाएगा और कपड़ों में के अंदर पानी रहेगा, वो ड्राई नहीं होगा। और ठीक है, ये चीज़ हो गई। ये 2 चीज़ें आपको समझ आ गई। वॉश टाइम सिलेक्ट करना, 3 चीज़ें, स्पिन और रिंस, 3 चीज़ें समझ आ गई। अब सोक टाइम आपने ऐड करना है। आप चाहते हैं कि वॉश के दौरान कपड़े जो हैं वो 10, 20, 30, 40 जो यहाँ पे टाइम दिया गया है, इससे ज़्यादा तो हम नहीं सिलेक्ट कर सकते। इसमें से कोई एक ऑप्शन आप सिलेक्ट करना चाहते हैं तो आपने इसके नीचे सोक पे प्रेस करना है। यहाँ पे आ गया है 10 मिनट्स। आप 20 करना चाहते हैं, यहाँ पे आ जाए 30 पे, 40 पे, और ख़त्म करना चाहते हैं तो ये ख़त्म हो जाएगा, और अगर ऐड करना चाहते हैं तो ये ऐड हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह वाटर लेवल पे आ जाएं। आप चाहते हैं कि वाटर लेवल चेंज कर लें, आप चाहते हैं ज़्यादा सारे पानी में मेरे कपड़े जो हैं वो खंगाले जाएं और ज़्यादा सारे पानी में वॉश हों, या कम पानी में वॉश हों, ठीक है। आप चाहते हैं कि पानी कम है मेरे पास और कम पानी मुझे यूज़ करना है, तो फिर आपने लो पे आ जाना है। यहाँ पे आपका हाफ तकरीबन जो टब है वो फिल होगा, हाफ से थोड़ा कम। इसमें आएंगे तो कपड़ों समेत जो है वो तकरीबन 3/4 मतलब क्वार्टर टब फुल हो जाएगा। मैक्स पे आएंगे तो फुल टब ऊपर तक जितनी उसमें स्पेस है फुल हो जाएगा। इस तरह ये ख़त्म तो नहीं हो सकता क्योंकि पानी के बगैर ना वॉश हो सकते हैं, ना रिंस हो सकते हैं, ना स्पिन हो सकते हैं, तो पानी का ऑप्शन ख़त्म नहीं होगा। तो ये चीज़ें यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अब मैंने हाई लेवल सेलेक्ट कर लिया है। जब चीज़ें हाई सेलेक्ट करेंगे टाइमिंग बढ़ेगी, जब चीज़ें लो पे आ जाएंगी तो फिर टाइमिंग कम हो जाएगी, ठीक है। उसमें फिर कपड़ों के साफ होने पे भी ऑब्वियसली अफेक्ट पड़ेगा। अब ये सिलेक्ट करने के बाद आपने यहाँ से इसको प्रेस करना है और मशीन डायरेक्ट पानी लेना स्टार्ट कर देगी और आपके सिलेक्ट किए हुए ऑप्शंस के अकॉर्डिंग वर्क करेगी और आपकी मर्जी के मुताबिक चलेगी और काम करेगी, ठीक है। तो आज की वीडियो का जो है होपफुली मैंने अच्छी तरह डिफाइन किया है और आपको समझ आ गया होगा। कमेंट्स में ज़रूर बताया करें। इसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम जो आप फेस कर रही हैं ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन यूज़ करते हुए, तो उसको ज़रूर आप कमेंट्स में शेयर किया करें मुझसे, और मैं पूरी कोशिश करूंगी कि उस पर एक अच्छी रिसर्च वर्क के साथ वीडियो बना के आपके लिए सामने लाऊं ताकि आपको भी फ़ायदा हो और दूसरों को फ़ायदा तब होगा जब आप वीडियो को शेयर करेंगे और लाइक करेंगे और आपको इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। अगर आप ये चाहते हैं और आपको ये हेल्पफुल वीडियो लगी है तो आपने चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन फ़ौरन आ जाएगा। इसी के साथ मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।